हेलो दोस्तों, तो आप सब कैसे हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेशन लगे, तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मैंने बनाया अजवाइन और सौंफ का पानी। तो ये एक्चुअली क्या है, मैं रोज़ सुबह सुबह पीता हूँ और इसके पीने से मुझे ये फ़ायदा होता है कि इसको पीने से आपको ना, जैसे कि कभी भी एसिडिटी या जैसे खट्टे डकार आते हैं, तो वो सब एकदम ठीक हो जाते हैं। आप रोज़ 1 कप इस पानी को पी सकते हैं यदि आपको कोई एलर्जी ना हो इनमें से किसी भी प्रोडक्ट से। तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है, मैं तो डेली यूज़ करता हूँ इसको अच्छे से गर्म करके और फिर कप में छान के, और फिर मेरे घर में तो सभी लोग ये पीते हैं और ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। जय माता दी।